कि अपनी अपनी ख्वाहिशों को हमारी खुशियों तले दबाते देखा है। मैंने पापा को कई दफ़ा मायूस जाते देखा है। हमारी एक हंसी के लिए जाने कितना तरसते थे, हमारी एक हंसी के लिए जाने कितना तरसते थे, हम ही पागल थे जो हंसने से डरते थे। किसी इंसान को बिन आंसुओं के रोते देखा है, किसी इंसान को बिन आंसुओं के रोते देखा है, मैंने बिस्तर से पापा को जमीन पर सोते देखा है। हमारी छोटी छोटी खुशियों पर जान देते थे, हमारे हर सपने को एक नई पहचान देते थे। काश उनको मेरे भी प्यार का पता लग गया होता, काश उनको मेरे भी प्यार का पता लग गया होता, काश मैं एक बार और उनके गले लग गया होता। और मैं कविता तो लिखता नहीं हूँ, सिंपल फोर लाइनर्स और टू लाइनर्स शायरी लिखता हूँ, बस अभी 2 महीने से ही शुरुआत की। सो काश हर एक मोहब्बत सच्ची हो, काश हर एक मोहब्बत सच्ची हो, कोई हुस्न ना बिके किसी भी दाम पर, फिर आ पहुँचाए फरवरी का वो हफ्ता जब कपड़े उतरेंगे इश्क के नाम पर। दिल सा बाजार में कुछ सस्ता नहीं देखा, दिल सा बाजार में कुछ सस्ता नहीं देखा, मुझसे बिछड़ने के बाद कभी उसे हंसता नहीं देखा। वो मोड़ जहाँ से खींचे थे बेवफाई ने उसके हाथ, वो मोड़ जहाँ से खींचे थे बेवफाई ने उसके हाथ, एक अरसा हुआ मैंने पलट कर वो रास्ता नहीं देखा। वो इतना कल मिली तो वो इतना शिद्दत से रोई मुझसे लिपट कर, कल मिली तो वो इतना शिद्दत से रोई मुझसे लिपट कर कि उसकी आँख सा गहरा मैंने कहीं समंदर नहीं देखा। जिसका महफिल से परे कहीं दिल न लगता था, जिसका महफिल से परे कहीं दिल न लगता था, वो अब तन्हाई का दीवाना हो गया। हंसता तो अब भी हर रोज़ है राहुल पर, हंसता तो अब भी हर रोज़ है राहुल पर, खुश हुए शायद जमाना हो गया। हालातों से इस चेहरे का नूर फीका पड़ गया, हालातों से इस चेहरे का नूर फीका पड़ गया, वरना ऐसा क्या था जो हमें हासिल न था। मैं ऐसे शख्स को सफाई देने में लगा था जो मेरी सलाह तक के भी काबिल न था। औकात दो कोड़ी की है जिनकी, औकात दो कोड़ी की है जिनकी, जाने किस गुमान में जी रहे हैं, कुछ खूबसूरत चेहरे अपना दिल बहलाने के लिए मासूमों का खून पी रहे हैं। और क्या बेबसी है, क्या बेबसी है कि हम बेगुनाह होकर भी खुलकर जीने से डरते हैं, क्या बेबसी है कि हम बेगुनाह होकर भी खुलकर जीने से डरते हैं। मैंने देखे हैं कई लोग कत्ल करके शान से जी रहे हैं। अपने इतने करीब लाकर अब वो खुद को मुझसे दूर कर रहा है, इस भोले से लड़के का दिल गमों से चूर कर रहा है। राहुल को कब था भला शायरी लिखने का शौक, राहुल को कब था भला शायरी लिखने का शौक, कोई दर्द है जो मजबूर कर रहा है। अपने चाहने वालों के नाम एक चिट्ठी जारी की है, अपने चाहने वालों के नाम एक चिट्ठी जारी की है, किसी ने फिर मेरा शहर छोड़ के जाने की तैयारी की है। एक वही तो बुनियाद थी, एक वही तो बुनियाद थी जिसके सहारे हम जी रहे थे, वरना हमारे दोस्तों से पूछे हमने कहाँ कहाँ ने मरने की तैयारी की है। और एक ये अभी 14 फरवरी पे लास्ट ईयर 44 जो शहीद हो गए थे जवान 44 पुलवामा अटैक में, उनके लिए लिखी थी अभी 14 फरवरी को ही। भले ही पैसों के रुतबे से किया है आपने देश का नाम ऊँचा, भले ही पैसों के रुतबे से किया है आपने देश का नाम ऊँचा, पर जनाब चेहरे पर आपके ये गुमान क्या है। अरे शहादत के खून से जिसने सजाया है तिरंगे को, उस फौजी से पूछो हिंदुस्तान क्या है, उस फौजी से पूछो हिंदुस्तान क्या है। और सियासत में बैठकर देशभक्ति की बातें करने वालों, सियासत में बैठकर देशभक्ति की बातें करने वालों, बिताओ कुछ दिन सरहद पर, बुजदिलों को भी तो पता चले कि जंग का मैदान क्या है। और ये मेरी चाहत को वफा में घोलकर पीना तो सीख लो, मेरी चाहत को वफा में घोलकर पीना तो सीख लो, कहती है हम आपकी खातिर मर जाएंगे, अरे पगली पहले साथ जीना तो सीख लो। और एक ये जैसे बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है, दोनों दिल्ली से हैं, लड़का जो है हरियाणा से है, तो अचानक से उसको पता चलता है कि उसको गर्लफ्रेंड का कहीं और भी चल रहा है, तो उस पे लिखा था ये नहीं चल रहा है उसका, तो कुमार विश्वास सर की जो वो पोएटिक थीम है उसी पे बनाया था कि वो कसमें के वो रस्में अधूरी छोड़ आया हूँ, है अब जिस हाल में महबूब उसी में छोड़ आया हूँ, है उसका और भी कोई पता ये कल चला मुझको, खबर कर दो उसे यारो मैं दिल्ली छोड़ आया हूँ। अभी
16 लाइनर्स तो तैरने उतरे पानी में तो फिर गहराई नहीं देखी, तैरने उतरे पानी में तो फिर गहराई नहीं देखी, जिसे चाहा तो बस चाहा उसकी बुराई नहीं देखी, समझौता कर पोछ लिए आंसू हमने पर कभी कोई चीज पराई नहीं देखी। मुसीबतें आई पर खुद को कभी बेजोड़ नहीं किया, मुसीबतें आई पर खुद को कभी बेजोड़ नहीं किया, ख्वाब टूटे तो टूटे कभी शोर नहीं किया, हाँ बताया था किसी अपने ने कि ये रास्ता ठीक नहीं पर फितरत ने मेरी कभी गौर नहीं किया। उम्र के तकाजे पर ख्वाहिशें मिटने लगी थी, वक्त हम पर अपनी बेड़ियां कसते जा रहा था, यारों संग चल रहे थे महफिल में किस्से प्यार मोहब्बत के, राहुल बात बेबात पर हंसते जा रहा था। माना मेरे किरदार में थी खामियां बहुत, पर तुम तो सब कुछ जानते थे, तुमने क्यों नहीं बताया कि मैं गलत रास्ते जा रहा था। इतने आंसू गिराए मेरी पलकों ने तन्हाई में, इतने आंसू गिराए मेरी पलकों ने तन्हाई में कि मेरे गाँव के किनारे गम का दरिया बसते जा रहा था। जिंदगी ने तजुर्बे तो बड़े करवाए हैं मुझे, जिंदगी ने तजुर्बे तो बड़े करवाए हैं मुझे, पर बदले में जवानी मांगकर अच्छा नहीं किया। क्या बात, बढ़िया। अभी समा है खूबसूरत हर रोज जियो एक कहानी नहीं, अभी समा है खूबसूरत हर रोज जियो एक कहानी नहीं, फिर उम्र तो होगी मगर जवानी नहीं, नहीं। क्या बात है, आप लेट हैं। आप लेट हैं, लेट आए दोस्त। अब दोस्त नहीं, अब सुस्त। वही तो थीम है उसका, बहुत ऊंचा शेर है। ख्वाहिश एक मेरी ही नहीं है उसके साथ रहने की, ख्वाहिश एक मेरी ही नहीं है उसके साथ रहने की, मैं जानता हूँ दिल उसका भी यही करता है, इस कश्मकश में फूल करे भी तो क्या जब माली खुद पानी डालने से डरता है। बहुत बढ़िया, बहुत। ये एक पापा के ऊपर लिखी थी, मेरे पापा एक्सपायर हो चुके हैं अभी काफ़ी टाइम हो गया, 6 ईयर्स हो गए, तो उनके लिए लिखी थी कि जहाँ सिखाया था कभी पापा ने उंगली पकड़ कर चलना, जहाँ सिखाया था कभी पापा ने उंगली पकड़ कर चलना, आज फिर उसी रास्ते पर जाना हो गया, जिनके बिना राहुल ने कभी जीना सीखा ही नहीं, जिनके बिना राहुल ने कभी जीना सीखा ही नहीं, उनको गए भी अब जमाना हो गया। और एक लास्ट शायरी माँ की शायरी से एंड करना चाहूँगा कि मेरे ख्वाबों से निकले हर परिंदे से उसकी दुआओं की फरियाद आती है, मेरे ख्वाबों से निकले हर परिंदे से उसकी दुआओं की फरियाद आती है, मंजर कोई भी हो राहुल को माँ याद आती है। थैंक यू।